जगन मंदिर के अंदर महालक्ष्मी टेम्पल का पास है कि सूर्या मंदिर। इसका अंदर में जो सूर्य भगवान का मूर्ति पूजा होती है, ये मूर्ति पहले ये मंदिर के अंदर में थी। यहाँ से चला गया जगन्नाथ मंदिर में। आप लोग को जब अभी चारों बाजू परिक्रमा करेंगे, मैं कुछ 3 सूर्य भगवान का मूर्ति दिखाएंगे। जैसे कि आदमी का 3 स्टेज होती है, बच्चा, जवान और वृद्ध। सूर्य भगवान के दिन में 3 रूप होते, सुबह का, दोपहर और शाम। जीवन में हनुमान बैठा लो, जीवन में हनुमान बैठाओ। अरे चाय पीने से 10-20 रुपया चला जाता है, फोटो खींच के जाओ। जीवन सारा वीडियो रहेगा, फोटो रहेगा।